चलो सामने नेक्स्ट रैपिड आ रहा है, ठीक है। इसका नाम है डबल ट्रबल। सब लोग पीछे देखो, लाउडली वन टाइम बोलो गंगा मैया के जय। स्टॉप अभी, चलाइए फॉरवर्ड। अरे चलाओ भाई, चलाओ पैरल। अरे चलाओ ना, इधर वाले भी चलाओ। अरे अरे चलाओ। तेज चलाओ, तेज चलाओ। अरे इधर लेफ्ट साइड पावर लगाओ भाई, यार लेफ्ट वाले पावर लगाओ। ओके स्टॉप। चलो पीछे देखो, चिल्लाओ जोर से। चलाइए गाइस फॉरवर्ड, चलाओ चलाओ, तेज चलाओ तभी मजा आएगा। चलाओ फास्ट, चलाओ फास्ट, चलाओ। अरे तेज चलाओ ना, तभी तो वेस्ट में जाएगा वो। चलाओ भाई, अरे लेफ्ट वालो थोड़ा पावर लगा लो। पानी मत उड़ाओ, पानी उड़ाना नहीं है, चलाना है पैरा। चलाओ ना, तेज चलाओ। अरे तेज चलाओ यार, वेस्ट में जा नहीं रहा बोट। ओके स्टॉप स्टॉप। स्टॉप है भाई, स्टॉप है। चिल्लाओ। पकड़ लिया। देखो रोप को पकड़ के जंप करेंगे, रोप को कोई नहीं छोड़ेगा, ठीक है। एक हैंड फ्री करेंगे, दोनों हैंड से नहीं, कोई से भी करो, हाँ ठीक है। 1 2 3 गो, जंप जंप गो। भाई कूद रहे, अरे कूद। भाई कूद रहे। देखो पहले इधर देखो, सब लोग ना जैकेट पे वेट डालो, जैसा आप ये हो गया। रिलैक्स एकदम, हेलो रिलैक्स जाओ, रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ। रिलैक्स जाओ। देखो जैसे आप बिस्तर में लेटते हो ना, ऐसे लेटो, जैकेट लेटो, लेटो सांस लो, लेटो लेटो, हाँ रिलैक्स, नहीं डूबोगे आप। जैकेट पे वेट डालो, जैकेट पे डालो, जैकेट पे डालो, जैकेट पे डालो, बॉडी वेट नहीं डूबोगे भाई। जैकेट पे वेट डालो, डालो लेटो जैकेट को। मुझे अक्सर में चिकनवा दूं, आ चलती क्या चाचा की चाय पिला दूं, आ चलती क्या। सुन सुन के बातें थक गई घूम के। ओके लाउडली वन टाइम बोलो गंगा मैया के गाइस। बैक पैडल, बैक पैडल, बैक पैडल। ओके स्टॉप स्टॉप। चलाइए गाइस फॉरवर्ड। चलाओ ना, तेज चलाओ, इधर वाले भी चलाओ। चलाओ भाई, चलाओ पैडल चलाओ। चलाओ चलाओ चलाओ, फॉरवर्ड गाइस, कम ऑन, फास्ट चलाओ। ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। कहाँ, यहाँ जाना पानी में। चलो सब लोग पीछे देखो, चिल्लाओ।
चलाओ फिर फॉरवर्ड चलाओ। ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। चिल्लाओ जोर से। थोड़ा सा मुझे पता लगा लग गया पता थोड़ा ना नीचे नहीं जाना। नीचे जाना है क्या? नहीं ना रस्सी नहीं छोड़नी चाहिए, उतारनी पड़ेगी। भैया जी स्माइल अच्छा तुम्हें सुना है नहीं लगे बेगला ठंडा ठंडा चलो आ जाओ ऊपर आ जाओ, आ जाओ ऊपर आ जाओ, फिर आगे जाना। चलो यार चलिए 4 जने इधर आ जाओ, 4 जने इधर आ जाओ। सेकंड टाइम किसी का सेकंड टाइम। भाई रस्सी पकड़ के रखी ना। जी जी कहाँ है रस्सी? रस्सी कहाँ है? भाई रस्सी पकड़ना। चलो चलो सब लोग ऊपर आ जाओ।